10 रमज़ान मुबारक का सारा दिन उस माँ का जिक्र करके गुजारें, उनके लिए अपने दिल में मोहब्बत पैदा करें, अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को और अपने घर वालों को याद कराएं कि ये यौम है सैयदा खदीजतुल कुबरा का। इस दिन के मौके पर अपनी माँ को सूट का तोहफा पेश करें, कपड़े खरीद के दें। इस मौके पर अपनी बेटी के लिए तोहफा लें। इस मौके पर अपने घर वालों के साथ अपने रवैये को नरम करें कि आज दिन है सैयदा खदीजतुल कुबरा का। ऐ अल्लाह, सदका सैयदा खदीजतुल कुबरा का हम सब की माओं को जन्नत में ठंडी जगह अता फरमाना। ऐ अल्लाह, सदका खदीजतुल कुबरा का जिनकी माएँ मौजूद हैं उनके साए आफियत के साथ दराज करना। अल्लाह, सदका सैयदा खदीजतुल कुबरा का हमारी माओं के हक में रहमत वाले फैसले फरमाना।